हेलो गाइस, चेक कर लो, 3 बीस्ट खड़ी हैं। ये खड़ी KTM 250, ठीक है, न्यू जनरेशन वाली। ये अपनी RS, ये रे मज्जू भाई जिनका चैनल हो चुका है मोनेटाइज। खुशी कैसी है? ठीक है, SC का प्रोजेक्ट लगा है, फुल सिस्टम नहीं लगा रखा है। देखो ये कैरेक्टर कन्वर्टर लगा हुआ है, इससे ज़्यादा साउंड फ़र्क नहीं पड़ता, पर हाँ आवाज़ अच्छी आती है। तो मैं एक बार साउंड चेक कराता हूँ। न्यूट्रल है ना, एक बार साउंड चेक कराना। ये मेरी जान, ये लगता है मस्त। ये देखो पूरी बेसी साउंड आ रहा है। SC में पूरा बेसी साउंड आ रहा है। और आज बताऊँ, आज मज्जू भाई जब ये नहीं लगा था ना, उससे भी मस्त साउंड आ रही थी। वो जब कुछ अलग साउंड था। ठीक है, तो छोटी मोटी मिलते हैं आप बाइक पे जाके आगे। तो हेलो गाइस, चेक कर सकते हो हम आ चुके हैं ड्यूक पे। तो एक राउंड मार के आते हैं। आज ड्यूक चलाते हैं बहुत दिन बाद। जब से केदारनाथ गया था जब ही चलाई थी मैंने ड्यूक, उसके बाद आज चला रहा हूँ। साउंड चेक करो, चेकआउट दिस, चेकआउट दिस, चेकआउट दिस। भाई यार ड्यूक लेनी है यार, क्या बोलते हो? 390 ले ले क्या? क्योंकि बहुत दिनों बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। और गाइस ये है मज्जू भाई का ही कैमरा, उनकी बाइक है। ओ भाई ये देखो व्हीली मार रही है यार, ये देखो, ये देखो। ओ भाई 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 यार, बहुत पावर है कसम से। क्योंकि काफ़ी दिन बाद गाइस मैं 200 का सीधे 390 चला रहा हूँ। और हैंडलिंग की तो क्या ही बात करूँ, ए ऑसम एक। तो गाइस चेक आउट दिस, अपने पास है 390, ठीक है। और गाइस आज जो ना थोड़ी सी राइड मार के आते हैं इस पे ही। बहुत दिनों बाद गाइस चैनल पे राइड आ रही है 390 की एड। ए चचा, साउंड चेक कराऊँ तुम्हें? ये देखो, ये भाई, ओ मेरी जान। उसने बंदे ने एग्जॉस्ट लगा रखा था, पूरी फुल ब्लैक करवा रखी है। मजा ही आ जाएगा आज तो। कर सको ओ भाई, ये बवाल है यार कसम से। भाई एक नंबर। ओ भाई क्या बोलती पब्लिक, आया मजा? एक नंबर यार, बाइक बहुत ही प्यारी है यार कसम से, दिल को छा रही है भाई। ओ भाई पुलिस वाले चचा कहेंगे भाई बहुत तेज दे रहा है, आजा साइड में, इधर ही रोक लेंगे यार कसम से। ये देखो भाई यार, ड्यूक है यार, 390 की पावर ही अलग है। ये देखो रेस लगा रहा है अपाची वाला। अब यार कैसे समझाए इनको। मैं इसको भाई शूट करने के लिए भी चले रहा हूँ कि बार बार ये बंदा मुझसे आ गया है, मैं इसे शूट में ले लूँ। एक नंबर यार, एक नंबर। तो चलते हैं गाइज रिटर्न मज्जू भाई से। तो गाइज बताना अगर 390 मेरे को अगर लेनी है कि नहीं लेनी है, बता देना। क्योंकि गाइज मन तो बहुत ज़्यादा कर रहा है, क्योंकि जैसे मैंने इसकी पावर देखी है ना भाई, एक नंबर। 390 में तो मज़ा ही अलग है यार। तो
गाइज अभी गोप्रो हैंग सा हो गया था, पता नहीं क्या ही हुआ इसमें। तो बताओ गाइज यार, लिटरली गाइज एक नंबर की बाइक है 390। ये देखो कैसे टोटल दूंगा ना, देख कैसे निकलेगी चिरती हुई। ये देखो भाई यार क्या हैंडल कंफर्टेबल है यार, मज़ा आ गया। देख रहे हो गाइस कल्स रिएक्शन, मैंने खुद ही पीछे रोकी इसी मारे। बता दो यार, अब तुम इसको ले लेंगे यार, कसम से दिल में छा गई ड्यूक। क्योंकि गाइस आगे जो भाई ने मॉडिफिकेशन कर रखी है ना, वो ब्लैक कलर का इसमें टेपिंग करा रखी है, उससे मज़ा नहीं आ रहा। क्योंकि जो साइड के जो उसके वो है क्या बोलते हैं उनको, DRL जो है इसके गाइस एक नंबर के लगते हैं। ओ भाई ट्रैफिक लग गया है काफ़ी ज़्यादा, क्या ही कहें। खोल दो यार। अरे ये भाई मज्जू भाई ने पूरी अपने हाइट के हिसाब से करा रहा है कि मेरे पाँव इस पर आ तो रहे हैं पूरे, बस थोड़े थोड़े कम है, ज़्यादा नहीं आ रहे हैं, थोड़े कम है। इस पर जब गैस अब खुद लेंगे ना तो उसको नीचे करा देंगे फुल पावर, मज़ा आ जाएगा। ये बात गैस बहुत दिन बाद मोटो व्लॉगिंग कर रहा हूँ ना, तो वाइब नहीं आ रही है, जो वाइब निकल के आती है ना मन से, वो वाइब नहीं आ रही है। ये भाई इसको बंदे को क्या चढ़ी। पता नहीं बंदे को क्या ही है, तो चढ़ी तो आगे से कट मार रहा है स्प्लेंडर वाला। भाई यार क्या ही बोले, ये लेजेंड है गाइस, स्प्लेंडर वाले लेजेंड बंदे हैं ये। अभी दिखा दूंगा तुम्हें रिएक्शन प्यारा सा।